अस्सलाम वालेकुम। देखिए जिद्दा में बारिश माशाल्लाह बहुत अच्छी बारिश हुई जिद्दा में आज। अभी तक चल रही है, 15-20 मिनट हो गए तकरीबन। देखते हैं और कब तक चलती है, कब तक चलेगी इंशाल्लाह। माशाल्लाह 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 हो रही है अभी फ़िलहाल तक तो। देखिए गाड़ियों को परेशानी हो रही है आने जाने में माशाल्लाह। कोई ना कोई गाड़ी ख़राब हो गई आज। ऐसे बारिश में अक्सर गाड़ियाँ ख़राब होती है रोड पे। ओ हो माशाल्लाह कितना पानी, उधर देखो कितना पानी भरा हुआ, उधर देखो।